बिकॉज उस दिन मेरा डिसाइडेड था कि मैं निकलने वाला हूँ शो से. बहुत बवाल हुआ था मेरी और सिद्धार्थ की लड़ाई का. मैंने एडिट दिखाया ही नहीं था कि वो हुआ क्यों. वॉन्टेड मी टू पुट एज अ विलन ऑफ द शो, मी एंड रितु. प्रियांक से मेरी ऑफ कैमरा बहुत अच्छी बात होती है शो में, बट ऑन कैमरा से कुछ हो जाता था. कंटेंट दे रहा है, खेल रहा है, अरे ये तो सोने जाता है दुबई अपने साथ सोने के लिए, आप भी कर लो. फिगर आउट हाउ टू क्रिएट अ कॉन्ट्रोवर्सी सो आई कैन गेट सम व्यूज. तो निबी एंड आई हैव दिस वेरी क्यूट एंड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड. मी एंड रितु शुड हैव बिन इट द फाइनल. अंकुर दिव्या ने ना कॉन्टेंट बहुत अच्छा दिया शो. विनर आई डोंट थिंक. Any comments on people who talk about your title, Mr. India? There are people who talk about it. ठीक है, publicity के लिए, because सब करते हैं. मेरा पहला choice actually अक्षता थी. Big Boss में लड़ाई होती है मेरी, चाय क्यों पी ली भैया, I'll make another tea for myself. क्या कर रहे थे तुम लोग भाई, इतना ड्रामा, डोंट गो एंड ऑल दैट. प्लॉट है शो का, प्रियांक ने ऑलरेडी शो करा हुआ था रोडी, तो वो उसको थोड़ा सा टच था. इररिलेवेंट, यू कैन डू ओनली फैंस, यू कैन डू व्हाटएवर यू वांट टू डू, एंड देन यू कैन जस्टिफाई इट कि भाई आई आई वांट टू पे माय बिल्स एंड ऑल दैट, एंड दैट इज फेमिनिज्म, दैट इज माय बॉडी माय चॉइस. I am so happy to have you on my channel. I am more happy to be here, Bhavya. I want to share a small incident with my YouTube fam. When I first met Akash, Akash was blocked on my Instagram. What? And I don't know what was the reason, but he was. And it took us half an hour to see that what's the problem. He said, no, you have blocked. I was like, no, you have blocked. And then somehow I was the culprit. I'm like, but मैंने क्यों? मुझे आज तक नहीं पता मैंने क्यों block किया था. But he was such See, a. That's what happens when you listen to people and then just take a judgment. Don't listen to anybody, I swear. ये कुछ गलती है. But you were such okay. a sport. But you were such a sport. And अगर if you felt bad, I want to say sorry, sweetie. No, I didn't. Honestly, I didn't. I think I believe in the vibe when you meet the person. So when I met you, it was like an instant. I was like, I like this girl. It was a brief meeting. I told you that, you know, तुम्हारा स्पिट्सिला का सीजन मैंने बहुत कम देखा था, but I have always liked you. Like, मुझे ना ऐसे लोग पसंद है जो मुंहफट हो. ठीक है, there's a very slight difference. कई लोग होते हैं मुंहफट और उसमें ना अपना मिर्च मसाला ऐड करते हैं, एंड देर आर पीपल हु पुट फैक्ट स्ट्रेट अवे. सो आई थिंक दैट्स वॉट यू वर एंड आई हैव ऑलवेज लव्ड दैट. Thank you, Akash. Means a lot. मैंने बिल्कुल नहीं बोला था मेरी तारीफ करो. Before starting the interview, I just want to say one thing. It's going to be a very candid conversation because when you are around, I just know I can be myself. And yes. I did a video with Ritu and I called him and I'm like, Akash, this that happened. And I had such mad respect for him that moment. He was like, Bhavya, this is your channel. You do this for entertainment, whatever, whatever. And thank you so much. You've been such a sport. And I. But Bhavya, that's the beauty of our. country, I would say, institution is my democracy. Everybody has a right to do whatever they want, and everybody has a right to react in whatever they want, right? So that's what I told you, that, you know, Bhavya, you do whatever you want to do, it's your choice. If a third person can speak anything, their privilege. My choice is I'm not gonna watch the video because it doesn't matter to me. My choice is I'm not gonna react to it because why? I mean, we are hidden life. People say that and very hazy, come here. Come here. Oh, he's not gonna be sleepy. Hi, Hazel. सबको हाय बोलो. Hi, Kumkush. तुम काश याद विद यू स्वीट आर. He's in a sleepy mood right now. I've seen him on your screen yes. all the time. So, Akash, yes, he's my lifeline. I don't want to waste time. You have a lot of Let's things, go. I'm sure. So, the first question, Akash, all these questions I've taken out are from Splitsvilla pages where people have commented. They have okay. and they want to know what is your say on these statements. The first question. And that's all, Bhavya. You have done a homework. I Good, have. Yeah. I always do. I love. I learned a couple of things about you. Do you know that? Yes. Let's no, see. I am here to spill the tea. Akash, people think that your elimination was unfair. What do you have to say about that? अनफेयर. हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ. जिस दिन मेरा एलिमिनेशन हुआ था ना, मुझे पता था मैं एलिमिनेट हो रहा हूँ, तो तुमने अगर मेरा रिएक्शन भी देखा होगा, इट वॉज वेरी लाइक हाउ आई टॉक ना, लाइक ब्ला, क्या पता है मुझे, बिकॉज जब सरप्राइज होता है ना तब आप रिएक्शन देते हो, राइट, बहुत ज्यादा. तो जब मेरा एलिमिनेशन हुआ दैट डे आई न्यू कि अगर वहां पर तो लड़कियां भी जाती ना, वो भी आइडल मैच बनती. बिकॉज उस दिन मेरा डिसाइडेड था कि मैं निकलने वाला हूँ शो से फॉर श्योर. तो मेरे लिए सरप्राइजिंग नहीं था, शॉकिंग नहीं था, आई वॉज प्रिपेयर्ड. Unfair, definitely I would say it was unfair because जब elimination हो रहा था, मुझे सब लोगों ने बोला कि मेरा reason नहीं है, they all like me, but because of my partner, they want to eliminate me. But I'm like, in this show, we are a commodity, we are together.
तो आप किसी और की सजा किसी को नहीं दे सकते, पहली चीज वो। दूसरी बात जो सनी ने बहुत स्पेशली सब लोगों को बोली थी कि अगर आपको प्रॉब्लम मेरे फीमेल पार्टनर से है तो वो तो रह रही है ना शो में, जा तो मैं रहा हूं। तो डेफिनेटली आई वुड से इट वॉज अनफेयर, बिकॉज आई थिंक मैं डिजर्व करता था रहना फ्रॉम डे वन, एलिमिनेशन हो कुछ भी हो, हमेशा मेरे को टारगेट वहां करा जाता था, और उसके बावजूद भी यू नो आई ऑलमोस्ट स्टेड टिल द एंड एंड आई केम बैक ऑल्सो, बिकॉज इवन द शो पीपल वॉन्टेड मी इन द शो। तो मैं एक ही एपिसोड बाद दोबारा वापस आया, बट उस टाइम पे हमारे ऑपोजिट प्रियांक थे, ऑफ कोर्स आई न्यू इट दैट यू नो नो मैटर हाउ हार्ड यू परफॉर्म आप नहीं होगे। और जब रिजल्ट भी अनाउंस हुआ था, जो सेकंड एलिमिनेशन था मेरा, व्हेन फाइनली आई गॉट इवेक्टेड विद निबी एंड रितु एंड आकिब, उसमें हमें बोला गया था हमारे सिर्फ 3 सेकंड का डिफरेंस है, 3 सेकंड पॉसिबल ही नहीं होता है। ठीक है, तो बाद में लाइक ऑफ द रिकॉर्ड्स बाकी सब लोग आए एंड एवरीबॉडी वाज शॉक्ड एंड यू नो एवरीबॉडी वाज क्राइंग फॉर प्रियांक देवा, बिकॉज सबको लगा कि वो लोग आउट हो रहे हैं। तो मैं हंसा उस टाइम, बिकॉज यार मैं ना भव्य ऑनेस्टली बताऊं, मैं लाइफ में ना मतलब आई हैव सीन अ लॉट बिफोर कमिंग टू द इंडस्ट्री, नॉट इन द सेंस कि कोई बुरे वे में, बहुत हमने यू नो अपना आई हैव बीन अ वेरी इंडिविजुअल पर्सन, तो ऑल आई हैव लर्न इज नॉट टू कंप्लेन। मुझे लगता है मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ जितना मुझे स्पिट्सला ने दिया, आज हम यहाँ पर हैं, उसका चाहे आप हो चाहे मैं हूं, उसका रीजन है कि हम लोगों ने एक शो करा, तो मुझे उसके टुवर्ड्स रिस्पेक्ट है। थोड़ी सी आप जब बहुत यंग होते हैं थोड़ी सी आपके अंदर वो होती है यू नो कंप्लेन्स होती हैं चीजों को लेके, वो मेरे अंदर भी थी, मैंने करी, बट आई थिंक व्हेन वी ग्रो ना तो मुझे रियलाइज हुआ यार जितना मिला अच्छा मिला, वो अपने हाथ में। अब मेरे शो में कई लोग ऐसे थे जो मेरे बाद आउट हुए हैं, दे आर स्टिल नॉट डूइंग दैट मच, जो पहले भी आउट हो गए स्टिल दे आर डूइंग बेटर देन मी प्रोबेबली। तो सब आपके आप हाथ में होता है, आप बाद में कैसे करें कैसे नहीं। तो फेयर अनफेयर तो मैं नहीं कह सकता कि रियलिटी शो है, नथिंग इज फेयर इन रियलिटी शो, इट्स अ फैक्ट, लाइक वी ऑल हैव सीन, चाहे वो स्प्लिट्सविला हो चाहे वो बिग बॉस देख लो, आप कोई भी रियलिटी शो देख लो, फेयर नहीं होता, बट आई वॉज हैप्पी व्हाट आई गॉट टू बी वेरी ऑनेस्ट। When you say fair नहीं होता, what do you mean by that? यार फेयर नहीं, देखो मेरा कहने का मतलब है फेयर से कि जब भी कोई शो बनता है ना, आप ना चैनल के पर्सपेक्टिव से सोचो, आप बिजनेस के पर्सपेक्टिव, बिकॉज नाउ आई एम ऑल्सो अ प्रोड्यूसर, तो मैं ना एज अ प्रोड्यूसर भी सोचता हूँ कि उनको ना पैसा कमाना है, उनको ना Exactly. फायदा चाहिए, ठीक है, तो उन्हें पता है कि ये हम एंगल डालेंगे तो यहाँ व्यूअरशिप आएगी, ये चीज डालेंगे तो इससे व्यूअरशिप आएगी, ये हमारे फेवरेट्स हैं तो यू नो इनमें हमने ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करा है, तो जैसे बिग बॉस में होता है जैसे एमजीज वगैरह होती हैं, तो इनको आगे बढ़ाएंगे तो यू नो वी विल गेट प्रॉफिट। तो दैट वे से दैट फेयर अनफेयर कुछ नहीं होता। मैं इनफैक्ट बहुत बार देखा है, आई हैव नॉट सीन रियलिटी शोज अपने सीजन के बाद, बट इंस्टाग्राम पे आजकल आपको आधा शो दिख जाता है सब, तो रील्स डालते हैं, तो बहुत चीजें ऐसी होती है यू नो, कई बार आपको लगता है कि अरे यार कि ये इसके साथ कैसे हो गया, वो उसके साथ कैसे हो गया, बट हमें यही नहीं पता होता कि एडिट से पहले क्या हुआ है। एडिट में कुछ होता है, जैसे मेरे सीजन में जो बहुत बवाल हुआ था मेरी और सिद्धार्थ की लड़ाई का, किसी ने एडिट दिखाया ही नहीं था कि वो हुआ क्यों, एंड चैनल वांटेड मी टू पुट एज अ विलन ऑफ द शो, मी एंड रितु, एंड वन साइड हैज टू बी द हीरो। तो मैंने उसको ऐसे एक्सेप्ट करा कि एक शो को ना दो ही लोग चला सकते हैं, तो हीरो चलाएगा या विलन चलाएगा, हमने कहा लेट्स डू इट इफ दे वांटेड दैट वे व्हाई नॉट। तो शो में वो नहीं था, शो में जब वो सब कांड हुआ था ना, उसके पहले की 2 घंटे की कॉन्वर्सेशन थी, वो चॉप्ड ऑफ एंड कट टू इज लाइक आई वोटेड सिद्धार्थ एंड आई एम लाइक अ बिच एंड आई बैक स्टैब्ड हिम एंड ऑल दैट। They will make a story, like okay, like because they want या to get it. Got it. मेन थिंग इज कि आप बिजनेस के पर्सपेक्टिव से सोचो उनके, कि उनको किससे फायदा हो रहा है। Got it. Amazing point, Akash. Akash, one more thing. Do you think if you were not paired with the partner you were paired on the show, you think you would have been not been eliminated that day? मैं तुम्हें बताऊं, ये भी अंदर की बात है, एक और लेते हैं, अभी देखो सब लोग दोस्त हैं तो अभी सबके साथ बहुत अच्छे टर्म्स हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि लड़कों में ना जब हम लोग आए थे शो शुरू होने से पहले, 2-3 लोग थे, क्योंकि बिकॉज ऑफ हाउ आई कम अक्रॉस एज अ पर्सन, उस टाइम लोगों को पता नहीं था कि ये वाला कंसेप्ट होने वाला है आइडल मैच वाला, हम लोग तो किंग क्वीन वाला सोच के आए थे। तो सबसे शो शुरू होने से पहले ना एक वो बिजनेस शुरू हो गई थी कि किंग तो आकाश और प्रियांक में से कोई बनेगा, बिकॉज वो एक वो होता है ना एक डोमिनेंस था, ठीक है, बिकॉज आई वॉज आई पोर्ट्रेड माई सेल्फ इन सर्टन वे, तो 2-3 लड़कों में वो इनसिक्योरिटी आ गई, ठीक है। फिर उधर माई पार्टनर वॉज, उसके साथ लड़कियों के इशू थे, तो ऑल टुगेदर इट गॉट क्लटर्ड एंड वो हम दोनों के ऊपर ब्लास्ट हुआ, मुझे ऐसा लगता है। और जो आप बोल रहे हो ना एलिमिनेशन, वो ना बहुत स्मार्ट होते हैं लोग, वो मुझे अभी भी नहीं लगता कि इतना उनको रितु से कोई प्रॉब्लम था, आई थिंक इट वॉज वैलिडली दे वॉन्टेड मी टू एलिमिनेट, बट वो है किसी और के कंधे पर उन्होंने उसका नाम लेके कि भैया तेरे से प्रॉब्लम नहीं है उससे प्रॉब्लम है, तो वो कर दिया। तो आई डोंट थिंक सो ऐसा कुछ है। अगर मैं मान लो दिव्या के बेसिकली, बिकॉज आई वाज ऑलमोस्ट दिस क्लोज टू गेट पेयर्ड विद दिव्या रितु के पेयर अप होने से पहले, क्योंकि निबी और प्रियंका पेयर होने वाला था एंड दिव्या और मैं ही आइडल मैच बचे थे, इकलौते 6 आइडल मैच डिक्लेयर हो चुके थे, साथ में हमीदा जो हमें बेवकूफों को शो के एंड में समझ आया कि हम लोगों को करना चाहिए था, बट किसी के साथ में पेयर अप होता है आई थिंक वो डायनामिक शो के वही रहते हैं। आई डोंट ब्लेम
कि बिकॉज ऑफ माई पार्टनर इट गॉट समथिंग. आई थिंक कहीं ना कहीं हर चीज के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं. अगर उसकी वजह से मैं आउट हुआ तो हम दोनों की वजह से हम लोग साइड कास्ट हुआ और हमें फेम ज्यादा मिला. मुझे ऐसा लगता है कि यू नो मैं आउटशाइन हुआ. क्या आप फॉलोअर बनोगे ना तो आपको फेम नहीं मिलेगा. आपको दो पार्टीज में से यू हैव टू बी द लीडर ऑफ वन पार्टी. Wow, wow. Akash, the next question is very interesting. You and Naina fought a lot on the show. Yeah. Now we see a very unexpected friendship. Like, what is the story behind it? Because she said a lot on the show that. Yeah. तो मैं बोल रहा हूँ ना, एक तो शो में जब आप होते हो ना, आपको कंटेंट देना होता है, ठीक है? तो मैं रहना की बताता हूँ, शुरू के 3 दिन ना उसको मतलब कोई इंटरेस्ट ही नहीं था शो में. मतलब वो बहुत शांत थी. तो उसको हमारे जो यू नो हाउ आर डायरेक्टर्स, जो चाबी भरोगे भाई तुम क्या कर रहे हो, तो उसको सबसे पहले मिला मैं, क्योंकि उस दिन मैं था स्पॉटलाइट में, जिस दिन मैं और रितु पहली बार बैठे थे. तो वहीं से वो बराबर शुरू हो गई एंड देन इट नेवर एंडेड. वी वर व्हाटएवर वाज हैपनिंग ऑन द शो. बट टू वी गो बैक टू द व्हेन वी आर कमिंग बैक फ्रॉम द शो, हम बस में थे तो नैना और मैं साथ बैठे हुए थे और हम लोग की बातें होनी शुरू हुई. एंड देन वी रियलाइज कि वी हेटेड ईच अदर बिकॉज वी आर सेम पीपल. हमारी पर्सनैलिटीज बहुत सेम है. तो हमेशा आपने देखा होगा जो दो दो बहुत ना स्ट्रॉन्ग और रिबेल माइंड होते हैं ना, दे विल नेवर लाइक ईच अदर इन द फर्स्ट. तो हमने रियलाइज करा, ये हुआ थोड़ी बहुत बात हुई. फिर जब बॉम्बे आ गए तो बॉम्बे में निवेदिता रहती थी, नैना रहती थी मेरे घर के आसपास. तो अभी जब आप स्पिचला कर लिया, हम लोगों ने मिलना जुलना शुरू करा एंड देन वी रियलाइज दैट फक वी आर सेम. We are like literally our natures are same and that's how it all started and then a lot of things we bond on. अनमोल मेरी पड़ोसी थी. इनफैक्ट मुझे पता ही नहीं था वो मेरे फ्लैट के ऊपर रहती थी. बट अनमोल और मेरी फ्रेंडशिप बहुत बाद में जाके स्ट्रांग हुई है. सबसे पहले आई वॉज क्लोजेस्ट टू नैना, उसके बाद फिर निबी से फ्रेंडशिप मेरी क्लोज हुई, क्योंकि धीरे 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 वो डायनामिक्स चेंज होने लगे. आप अगेन आप एक ग्रो भी करते हो, आपकी एज भी बढ़ती है, आप काम भी करते हो, तो सब समझ आता है. तो वही हुआ. You like sorted it out. You were like it was all on the show. नो वी डिडंट सॉर्ट आउट. मैं बोल रहा हूँ ना, बस में बैठे थे जिम कॉर्बेट से वापस आ रहे थे, हमारी ऐसी रैंडम बातें शुरू हुई अबाउट व्हाट वी डू. अरे तू भी यहाँ रहती है, तू भी वहां रहता है, अच्छा वी दिस प्रोड्यूसर वी मेट, अच्छा दिस कास्टिंग. ऑन द वर्क ग्राउंड वी स्टार्ट स्पीकिंग एंड वहां फिर हम हंसे हुए, तूने ऐसा क्यों बोला था मेरे बारे में, तो ये चल चूते पागल हो गए क्या, ये था वो था. तो वी सी द बेस्ट पार्ट आई टेल यू अबाउट आवर सीजन पीपल ना, मोस्ट ऑफ द पीपल नॉट एवरीबडी, दे न्यू दैट दे आर गिविंग कॉन्टेंट बट देयर इंटेंशंस वर नॉट बैड. बाद में जब शो के बाद आया था, प्रियांक और मेरा भी कितना कलेश हुआ था, बहुत हुआ था. एंड राइट नाउ वी आर ऑन अमेजिंग टर्म्स. तो आपको समझने की बहुत जरूरी पड़ती है कि यार कई बार आप शो के लिए चीजें करते हो, और हम सब नॉन इंडस्ट्री बैकग्राउंड से थे, ठीक है? मैं भी गाजियाबाद से आया था, तो हमारे यहाँ तो वही ना कि कोई फालतू बोल दे तो दो चार इधर उधर लग जाते हैं, वो वाला स्टेट ऑफ माइंड से मैं आता था, जाट खून मेरा वैसे. तो उस टाइम थोड़ा सा वो फील होता था, बट नाउ वी रियलाइज कि अरे डूड दिस इज अ पार्ट ऑफ दिस इंडस्ट्री. वी आर मेकिंग शो फॉर एंटरटेनमेंट फॉर पीपल, नॉट टू फाइट अमंग्स आवरसेल्फ. जब भी फैंस भी लड़ते हैं ना, मैं देखता हूँ कि चाहे वो बिग बॉस को लेकर हो, स्प्लिट्सविला को लेकर हो, रोडीज को लेकर हो, मुझे हंसी आती है कई बार. आई एम लाइक भाई तुम लोग पागल हो क्या, देख तो लो हम लोग आपस में नहीं लड़ रहे, तुम लोग क्यों लड़ रहे हो. तो दैट आई वुड से दैट हाउ इट वेंट अहेड. On the show, you and Priyank also fought, like, but then you came out and like things, like after a long time, especially with you and Priyank, after a long time, then what was that all about? राइट. सो प्रियांक एंड मी हैव हैड अ ऑन एंड ऑफ थिंग्स. हम शो में थे, अगेन प्रियांक से मेरी ऑफ कैमरा बहुत अच्छी बात होती है शो में, बट ऑन कैमरा से कुछ हो जाता था. तो आई वाज अंडरस्टैंडिंग कि ये कंटेंट दे रहा है, खेल रहा है, मुझे समझ गया था वो. एंड आई वाज प्लेइंग अलोंग विद इट बिकॉज मुझे भी अपना फुटेज चाहिए, राइट? शो के बाहर आए हम लोग, थिंग्स वर फाइन नॉर्मल. ओके वी सेलिब्रेटेड हिज बर्थडे एंड शिट आल्सो. देन व्हेन ही वेंट टू बिग बॉस, देन सर्टेन थिंग्स हैपेंड बिकॉज ऑफ ऑफ द रिकॉर्ड्स. कुछ चीजें मुझे पता चली कि प्रियांक ने कुछ ऐसा बोला है आपके बारे में, ये वो करके थर्ड पार्टी से, राइट? और उसका मैंने रिएक्शन करा, फिर उसके रिएक्शन में उसने रिएक्शन करा. मैंने बोला ना 24 साल के थे हम लोग उस टाइम पे, यहाँ पर खून गर्म होता है, दिमाग. आप तीसरे इंसान की बात समझ दो, अभी नहीं होता ना. अभी तो कोई मुझे बोलेगा कि भव्या ने तुम्हारे बारे में करा, तो मैंने कहा अच्छा ठीक है, बोला होगा शायद. एंड देन प्रोबली आई कन्फ्रंट विद यू कि भव्या दिस पर्सन हैज टोल्ड. उस टाइम तो नहीं होता था, उस टाइम तो अरे हाउ डेयर यू से अबाउट मी एंड यू गो ऑन मीडिया एंड से शिट. तो वो हुआ. फिर वंस ही हिज बिग बॉस थिंग वाज डन, वी हैड लाइक अ टिफ फॉर अ लॉन्ग. देन वन फाइन डे वी जस्ट स्पोक बिकॉज हाँ वी जस्ट स्पोक एंड लाइक आर वी मैड, आर वी डम, बोथ ऑफ अस, व्हाट आर वी डूइंग. एंड हो गए, आई थिंक कोविड से पहले की बात है ये, 2019 की बात है. एंड वी स्पोक एंड वी सॉर्टेड आउट थिंग्स एंड वी मेट. हम लोग बहुत कम मिलते हैं, बट जितनी बातें होती हैं बहुत क्वालिटी बातें होती हैं. आई थिंक वो भी अपनी लाइफ में अच्छा कर रहा है, आई एम ऑल्सो डूइंग डिसेंट. एंड वी टॉक अबाउट वर्क, वी टॉक अबाउट ग्रोइंग अहेड इन लाइफ.
कभी भी प्रॉब्लम आएगी कोई, मतलब चाहे अच्छे टाइम पे आप साथ ना रहो पर कोई प्रॉब्लम होती है उसका मैसेज जरूर आएगा। अगर मुझे कुछ लगता है जैसे सम फ्यू थिंग्स हैपेंड विद हिम आल्सो, आई टेक्स्ट हिम दैट आर यू ओके, एंड आई थिंक दैट मैटर्स द मोस्ट, दैट जस्ट चेक ऑन योर पीपल दैट आर यू ओके, दैट्स इट। Akash, I also, this is my question. I just want to ask. Still, people actually want to know, like, Akash has a fabulous lifestyle, which you do have, apparently. Yeah. You do have an amazing life. But people say things about you that, you know, like, where is it coming from? Or like, how come, like, a guy who came from such a small town made it? Like, do you take it as, are you flattered? Or do you feel like, you know what, I don't even want to justify this because I have made it and they are still struck. What is your thinking about? Like, do you get such hate comments from people? Of course I do. I tell you, I have like answers in the brackets of this, lot of answers to it. So सबसे पहली बात जो आपने बोला कि I don't care, I honestly don't. I'm like, fuck it, bro. जिसको जो बोलना है बोलो. I am living my lifestyle. By the time they are commenting some shit, I'm probably gonna book a first class ticket to Dubai and will be flying. So I'm like, I am living this lifestyle. Now coming to the question, how does it happen? The fact is, yes, I come from a decent family. मुझे घर में कभी ऐसा नहीं था कि किस चीज की कमी रही है, बट ऐसा भी नहीं था हमारे पास लग्जरीज थी या कुछ था, लाइक अ मिडिल क्लास फैमिली, गुड डिसेंट फैमिली, राइट? हम अच्छे स्कूल में पढ़े हैं, अच्छे कॉलेज में मेरे माँ बाप ने भेजा, बट ऐसा नहीं कि आपको BMW चाहिए तो मिल जाएगी, नहीं था भाई, वो सब नहीं था। हाँ, लग्जरीज नहीं थे। और जब मैं बॉम्बे में शिफ्ट हुआ था, मैं लड़के आया था घर से, मेरे पास लिटरली कोई पैसा नहीं था, जो मैंने अपनी स्मार्टली जॉब से सेव करा था, मेरे अपनी सेविंग से आया था, एंड वी वर ऑल्सो रोमिंग अराउंड इन ऑटो एंड यू नो वॉकिंग अराउंड, ये सब हमने करा है। Now, what people cannot digest, ना जो मुझे रियलाइज हुआ कि बहुत सारे लोग थे उन्होंने मेरे साथ शुरू करा, ठीक है, अब उनमें से कुछ यहाँ रह गए हैं, आई स्लोली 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 आई वेंट हियर, तो जो यहाँ रह गए ना लोग उनकी प्रॉब्लम है भव्या, टू बी ऑनेस्ट। जो मेरे साथ के लोग हैं ना, मुझे कभी भी जो अच्छा काम लोग कर रहे हैं वो कभी नहीं बोलते कि तू कैसे कमा रहा है, कहाँ से आ रहा है, क्या हो रहा है। अभी इन लोगों को क्यों नहीं पता कि कहाँ से पैसा आ रहा है? बिकॉज ना तो इनके पास ब्रांड्स आते हैं एंडोर्समेंट्स के लिए, तो इन्हें नहीं पता व्हाट काइंड ऑफ मनी ब्रांड कैन गिव, ना इनको ये पता कि इवेंट्स पे आप कितना पैसा कमा सकते हो, ना इन लोगों को ये पता दैट हाउ एजेंसीज वर्क, तो दे डोंट नो ओनली, यू नो। सो आपका जो आपकी सोच छोटी होती है तो आप उतना ही सोचते हो, राइट? जो इंसान, जैसे मेरे बहुत सारे इन्फ्लुएंसर फ्रेंड्स है, आई एम एन एक्टर एंड एन इन्फ्लुएंसर, आई हैव डन लाइक मोर देन 300 ब्रांड्स, लाइक दैट्स ऑन माई पोर्टफोलियो। तो अगर इन लोगों को, जैसे कई लोग बोलते हैं अरे ब्रांड इतना पैसा थोड़ी ना देते होंगे, आप काम तो करो, आपको पता चलेगा ब्रांड पैसा कितना देते हैं। माय ऑडियंस इज लाइक दैट, दैट दे डू बाय द प्रोडक्ट्स व्हाट आई एम सेलिंग एंड व्हाटएवर आई एम डूइंग। नाउ वी हैव फॉलोड ईच अदर फ्रॉम वेरी रीसेंट, जितना भी तुमने देखा होगा, आई डोंट हैव फ्री टाइम, आई एम अटेंडिंग इवेंट्स, आई एम डूइंग ऑल द बिग ब्रांड्स के फैशन शोज, आई एम अटेंडिंग, आई एम गोइंग एवरीवेयर, एंड एंड आई एम वेरी प्राउड एंड आई हैव अ ग्रेटिट्यूड कि भगवान ने मुझे इतना दिया है। तो पहली चीज, माय सोर्स ऑफ इनकम इज इन्फ्लुएंस, मनी इज कमिंग फ्रॉम इन्फ्लुएंसिंग, दीस गाइस डोंट इवन नो। आई रियली डोंट वांट पीपल टू नो योर सोर्स ऑफ इनकम, आई जस्ट वांट टू नो दैट हाउ डू यू टेक इट, या हाउ वी नो। नो आई टेक इट वेरी, मैं तुम्हें बहुत बिची वे में बता दूं जो मेरा थॉट चलता है, लाइक पीपल विल कॉल मी एरोगेंट एंड रूड ऑन दिस। मैं बोलता हूँ भैया मैं कमा रहा हूँ, तुम्हें लगता है कि मैं कहाँ से कमा रहा हूँ, कैसे कमा रहा हूँ, ऑल सॉर्ट ऑफ रॉन्ग थिंग्स यू हैव टू थिंक। बहुत लोगों ने बोला है कि अरे ये तो सोने जाता है दुबई, या यू नो दिस, पीपल से ऑल दिस काइंड ऑफ शिट एंड दे कमेंट ऑल्सो। आई एम लाइक आई टेक इट एज अ कॉम्प्लीमेंट, मैं कहा शायद मेरे में कुछ बात होगी कि कोई मुझे पैसा दे रहा है अपने साथ सोने के लिए, आप भी कर लो, है ना? क्योंकि इफ आई हैव टू से इन अ वेरी अब्रप्ट एंड रूड वे, आई ओन अ मर्सिडीज, आई हैव अ BMW, आई जस्ट गिव माई पेरेंट्स अ हाउस राइट नाउ एज अ गिफ्ट, and I own a house in Bombay. इतना मैंने सोके कर लिया ना, तो मुझे लगता है IITs बंद कर दो, IIMs बंद कर दो, सब लोग बॉडी बनाओ, शक्ल बनाओ अपनी, और यही करो, why not? If that's what people think, so I take it as a compliment, A. Then B, when people say ना कहाँ से मिल रहा होगा, ये होगा, हम नहीं believe करते, मत करो, who gives a fuck? I'm gonna sit in my car, I'm gonna sip my Starbucks, while you probably will be struggling to look for your next meal and to figure out how to create a controversy so I can get some views and, you know, fixate on it. I think I have liberated over that idea, jo maine tumse bhi jaise hamesha bola hai, ki jisko jo sochna hai socho, aap mujhse bade hain, please aap bahut bade hain, I accept that. Aapko lagta hai ki main, bahut sari baar kai baar ye hota hai that you are wearing fake brands. कमेंट्स में आता है ना, और उनकी तुम प्रोफाइल खोल के देखोगे ना लोगों की, प्रोबली दे आर लिविंग इन सम टियर 4 टाउन व्हिच दे कांट इवन गो आउट ऑफ विदाउट देयर पेरेंट्स परमिशन। तो आई एम लाइक, कोई मुझे बोलता है ना, आई डोंट जस्टिफाई भव्या, बिकॉज़ आप ना दीवार में सर मारोगे ना, चोट आपको लगेगी, आप कीचड़ में पत्थर मारोगे आपके ऊपर आएगा। व्हेन दे विल कम इन फ्रंट ऑफ यू, दे विल लिक यू एज क्लीन।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली आई एम टेलिंग यू फॉरगेट फक अबाउट लिकिंग द एस. मैं तुम्हें पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ. व्हेन आई गो अराउंड इन बॉम्बे व्हाट एवर, व्हेन आई स्टेप आउट ऑफ माय कार एंड आई वॉक टू अ वेन्यू व्हाट एवर, नोबडी डेयर टू इवन, आई एम टेलिंग यू, आई एम नॉट सेइंग इन अ वेरी एरोगेंट वे, नोबडी इवन डेयर टू कम क्लोज, दे गेट इंटिमिडेटेड फॉर द फैक्ट दैट यू आर डूइंग गुड इन लाइफ. और दूसरी चीज ना, हमेशा याद रखना कि सिर्फ आपके बारे में गलत लोग वो बोलेंगे जो आपसे नीचे हैं, जो आपके साथ है, जो आपके ऊपर है. मेरे मैं जानता हूं ऐसे लोगों को. आई हैव सर्टेन फ्रेंड्स हु हैव नेटवर्थ ऑफ मोर देन 5000 करोड़ एंड 2000 करोड़. यू नो व्हाटएवर लिटिल वर्क आई डू, दे आर लाइक आकाश यू आर डूइंग ग्रेट, कीप डूइंग इट, दे अप्रिशिएट यू टू गो अहेड. बट टू टेल दिस टू द पीपल हु आर वाचिंग दिस, आकाश इज ऑलवेज अप्रिशिएट. तुम कुछ भी कर रहे होगे ना, इफ यू आर पुटिंग सम बिट ऑफ एफर्ट ना, आकाश विल ऑलवेज ड्रॉप a comment or a message and be like, you're doing amazing, good efforts, this and that, keep doing, I know how hard work feels. And you know that it is where I got the respect, like I was like, bro. And मुझे भावे लगता है जो भी इंसान hard work कर रहा है ना, मेहनत efforts जो उसको बोलते हैं, चाहे आप 10,000 रुपए कमाते हो, the value of the 10,000 is not much bigger than anything else. That's what I believe. Because मैं भी ऐसा नहीं था कि I woke up one day and I decided to be this nice saint person. I have also been an asshole in my life. हमने भी खूब लोगों से jealousy हुई है, खूब लोगों से bitterness हुई है. मैंने करा है वो. I don't do. Then a phase came in my life where there was a low phase. तो जब उससे recover करते हो ना, that's when you have the gratitude. मुझे वो था कि अरे भाई जो मिल रहा है ना मुझे, मैं करूंगा. और सबसे बड़ी चीज मैंने देखी है, मैं अपनी जर्नी को अपने साथ कंपेयर करूंगा. मैं ना अपनी जर्नी को भव्या के साथ कंपेयर करने वाला, ना मैं अपनी जर्नी को प्रियांक के साथ कंपेयर करने वाला, या रणविजय के साथ कंपेयर करने वाला, या शाहरुख खान के साथ. Everybody is doing great in their life. I have to compare my journey with myself. As simple as that. Chahe mujhse koi upar achha kar raha hai, let them be. Kharab kar raha hai, let them be. Coming back to the show, Akash, I really want to know, who do you think was the villain in a good way on the show? Like, you know, somebody... Good way as in, matlab main samjha nahi. Like, ek to hero hota hai show ka. Samajh gaya. Ek villain hota hai bhai, lekin wo villain aisa hota hai ki wo khatam kar. Agar aap uske samne ja rahe ho, to you are like, you know, you fear that. So who's that one person who had that personality? बस मैं बताऊं मेरा, मुझे, मैं सच्ची बता रहा हूँ भैया, हमारे शो में ना ऐसे चार पांच कपल रहते थे जो सब स्ट्रांग थे. तो मुझे देख, मैं ना किसी से डरता नहीं हूँ. तो मैं ना इस आंसर का, मैं शायद इस क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाऊंगा, मैं नहीं डरता था शो में किसी से. तो मुझे तो किसी, इवन सबसे वहां लोग ना नैना से डरते थे जैसे. मैं उससे भी नहीं डरा, मैं उससे ही बढ़ जाता था जाके. हाँ, तो उससे नैना की पर्सनैलिटी आती थी. इवन सिद्धार्थ या दिव्या कोई भी हो, उससे थोड़ा सा मतलब, इवन फ्रेंड्स रहते थे या कोई बोलता नहीं था, मैं उससे ही बढ़ जाता था जाके. तो मुझे as such किसी से वो नहीं लगता था कि यू नो के आई विल गेट इंटिमिडेटेड बाय somebody. बट आई थिंक नैना वाज वन ऑफ दोज जिससे लोग बोलने से पहले सोचेंगे चार बार. या आई एग्री आकाश, मतलब वो अच्छे से उतारती थी. या आई सेड आई लव हर. योर सीजन वाज अ हिट, लाइक या इट गोस लाइक, इफ यू ओपन हिस्ट्री बुक्स, यू इट्स अ बेंचमार्क. या सीजन 10, because every contestant was giving something or the other to the show, like tab jaake log dekhenge, you know, right. Now the seasons come and we're always seeing a triangle, same storyline, like, you know, it's a copy paste. Yeah, exactly my point. Yeah. So what do you think, like, people who are coming to splits or whatever, like now they're coming, they're copying, there is a, like, I can see, I honestly know how. Yeah. So I know, I can see a Priyank, I can see a Divya, I can see a Nibhi, you know, even तुम्हें बताऊं जो कास्टिंग के लिए कॉल आता है ना, सो वी ऑल्सो गेट रेफरेंस ना समटाइम यू, तुम्हें भी आता होगा जो अपने टीम के किसी को सजेस्ट कर दो, वो लोग बोलते हैं कि अरे अपने को ऐसी बंदी चाहिए हमारे सीजन के लोगों का नाम लेके. यू नो दिस, दे डू दैट. माय फ्रेंड गॉट अ कॉल, आई एम नॉट गोना नेम, फॉर माय सीजन माय फ्रेंड गॉट अ कॉल एंड ही वाज गोइंग फॉर बिग बॉस, सो ही गॉट अ कॉल लाइक मुझे ऐसी लड़की चाहिए, सो दैट इज व्हाट आई. Yeah, it has happened. It has मेरे साथ भी हुआ. तो उसका मैं तुम्हें रीजन बताता हूँ, उसके दो तीन रीजन. हम लोग जब बैठते हैं ना एज अ ड्रिंकिंग करते हैं, हम लोग ये सोचते हैं, मैं ना स्प्लिट्स का फैन था करने से पहले, क्योंकि मैं बहुत देखता था, ठीक है. उसके बाद मैंने आई थिंक तुम्हारे सीजन तक थोड़ा बहुत देखा है, वो भी शुरू के एपिसोड, और फिर बाद में, बिकॉज इवन योर सीजन इट गॉट वेरी यू नो लाइक प्रिपेयर्ड लाइक. हाँ, तो मुझे दो तीन चीजें है उसकी. पहली प्रॉब्लम है द कास्टिंग, विच इज द प्रॉब्लम ऑफ द क्रिएटिव. इन लोगों ने जो मेरा सीजन जो हिट हुआ ना, उसका तुम रीजन देखा ना, 10 लड़के थे ना, वो अलग थे एक दूसरे से, कोई भी सेम नहीं था. 10 लड़कियां थी, एब्सोल्युटली डिफरेंट, मतलब पर्सनालिटीज थे. तो चाहे अगर वहां पर खुशी भी है जो वो गिरेगी भी, तो दैट इज ऑल्सो फनी. चाहे वो नैना की एक वो लड़ाकू हो, चाहे निबी का एक सॉफ्ट नेचर हो, सेम लड़कों में प्रियांक का एक वो यू नो चार्मिंग बॉय एटीट्यूड, मेरा था एक कि भाई जेंटलमैन चिवलरस रहना है, रैपर मैडी था कि फनी रहना है, हनी था कि भाई बिंदा, देयर आर पर्सनालिटीज, दैट वाज द ए थिंग. सो नाउ व्हाट दे डू इज दे गेट, मैं तो सच में देखता हूँ, मुझे सारे लड़के सेम दिख रहे थे लास्ट दो तीन सीजन से, सबके एब्स हैं, सबकी हाइट है,
सबकी मतलब एवरीबडी लुक सेम, ठीक है. देन बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया ना, हम जब आए थे उस टाइम सोशल मीडिया वॉज नॉट प्रिवेलिंग, इट वॉज वेरी न्यू. अभी क्या है ना, पीपल नो वॉट टू डू. हमारे लिए तो इट वॉज अ शॉक कि किंग क्वीन के प्लान करके आए, हो क्या गया. तो ऑर्गेनिक ऑलवेज वर्क. जैसे तुमने बोला था ना कि इंटरव्यू करेंगे तो ऑर्गेनिक करेंगे, इट ऑलवेज वर्क. सो ऑर्गेनिक इज द की टू अ कॉन्टेंट. तो जब आपको पता है ना कि मुझे तो कोई तुझे देखेगा, मैं तो भव्या की तरह सबकी माँ बहन करने वाली हूँ, तो वो भव्या ही लगेगी. वो तुम अपनी पर्सनैलिटी नहीं आएगी उसमें, राइट. या समबडी थिंक कि मैं आकाश की तरह बहुत खेलूंगा और कुछ, तो यू विल लुक लाइक मी, यू विल नॉट हैव योर ओन पर्सनैलिटी. दैट इज वन. सेकेंड थिंग इज टू मच ऑफ व्हेन यू से कि गालियां, लड़ाई झगड़ा, उससे शो नहीं चलता. हमारा शो चला था क्योंकि कनेक्शन थे लोगों के, प्यार लोगों को पसंद है. I feel like a good boy personality. If people are watching, a good boy personality will always get you shit, bro. I'm telling you again and again. This actually इट्स gets ऑलवेज also. इट्स माई स्टेटस वॉज देयर. इफ आई कट यू हियर, मैंने परसों ही डाला था दैट इन टूडेज टाइम ना, इन सोशल मीडिया टाइम, इलिटरेसी हैज बिकम कूल. यू नो आप, आई कैन पुट इट इन वर्ड, लाइक बहुत आजकल हो गया ना कि आप गमार एकदम देखो तो सोशल मीडिया पे, तो पीपल थिंक यू आर कूल, Finch. राइट. आप क्रिंज, आप बाहर जब जाओगे ना रियल वर्ल्ड में, यू स्टिल विल नीड टू हैव अ पर्सनैलिटी टू कॉन्कर. ये मैंने फैक्ट देखा. ऐसे वो इंस्टाग्राम पे चलता है, रियल लाइफ में ना आपको सब चलो चलो साइड हो जाता है, ऐसे हो जाता है. सो दैट्स द मेन थिंग. I just want to highlight one point without wasting any time. What Akash said, that you know, like people now do a reality show because they want to monetize. When they come out of the show, they want to monetize Yeah. that. So the fake shit. Yes. I feel like season 10 was a hit because people had no idea what they're going to do outside. They were genuinely playing. Nothing. Yeah. Akash, now there's a quick cute question. अभी मैंने Times of India में एक आर्टिकल देखा था, यू एंड निवेदिता वाला. आप बता दो बता दो आप. अरे नहीं यार, भाग्या सी आई फील के मैं ना, मैं तुम अपनी एक छोटी सी बात बताता हूँ. मैं ना उन लोगों में से हूँ, मैं किसी के साथ रह नहीं सकता और मुझे कोई झेल नहीं सकता, टू बी वेरी ऑनेस्ट. नहीं, मैं बता रहा हूँ. क्योंकि देखो दोस्ती यार एक अलग चीज होती है. जब आप रिलेशन में आते हो ना, मैं आई एम नॉट दैट अ ग्रेट बॉयफ्रेंड व्हेन इट कम्स टू दैट. ऑनेस्टली आई एम टेलिंग यू, एंड आई नो दिस फ्लॉ ऑफ माइंड, बिकॉज मैं ना मतलब है मुझ में थोड़ी सी प्रॉब्लम इन चीजों को लेके. तो मुझे ना झेलना बहुत मुश्किल है एज अ पार्टनर. तो आई बिलीव कि मैं अकेले रहना पसंद करता हूँ. मुझे दोस्त है मेरे बहुत सारे, बहुत सारे नहीं मतलब गिने चुने ही है, खैर अब तो बहुत सारे खत्म हो गए. तो निबी एंड आई हैव दिस वेरी क्यूट एंड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, जहां पर इट्स इट्स अ प्लेटोनिक लव आई वुड से. कि मतलब हम लोग ना मतलब एक तो देर इज नो फिल्टर, ठीक है, लिटरली नो फिल्टर. ऐसा नहीं है वो जो आजकल लोगों ने बना दिया कि लड़का लड़की दोस्त नहीं हो सकते. मेरी इतनी सारी लड़कियां दोस्त हैं, एंड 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 इट्स एब्सोल्युटली प्लेटोनिक. कुछ नहीं है, वी आर देयर फॉर ईच अदर. वील यू नो क्लिक अमेजिंग पिक्चर्स, वी कैन किस ईच अदर ऑन आर चीक्स, वी कैन इवन शेयर द बेड, एंड विदाउट गेटिंग इन टू एनी कॉम्प्लिकेटेड शिट. तो वो होता है. और अभी क्या हो गया ना, जैसे हम सोशल मीडिया की बात ही कर रहे थे, एवरीबडी वॉन्ट्स टू यू नो टू गेन जो चैनल्स होते हैं, द न्यूज चैनल्स, टू गेन व्यू, बिकॉज दे नो के कपल शिट विल ऑलवेज वर्क. इट ऑलवेज वर्क. तो इट विल बी पोर्ट्रेड. मतलब मैंने तो इंटरव्यूज में किसी को, तो मेरा एक रिपोर्टर कहता है, मैंने कहा भाई नहीं है. उसने वो लाइन ही उड़ा दी, उसने सिर्फ कहा स्पेक्यूलेशंस टू बी देयर. आई लाइक वेयर इज माय लाइन व्हेन आई डिनाइड टू इट. सो इट्स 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 एब्सोल्युटली लवली एंड प्लेटोनिक. Akash, I know this question is going to give you a little bit of you know, like a fizz, but this question is, who do you hate the most on the show or you don't want to see ever from the show? फ्रॉम स्प्लिट्सविला. सी भव्या, मैं तुम्हें ऑनेस्टली बताऊं, अभी तुम फिर कहोगी कि गुड बॉय वाली बात हो गई है. मैं ना उसी इंसान को हेट और लव करूंगा जिसका रेलेवेंस है मेरी लाइफ, जिसकी इंपॉर्टेंस है, जिसकी एग्जिस्टेंस है. तो कई लोग होते हैं जो आपसे, जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं और वो कुछ खराब करके जाते हैं, देन यू हेट देम. तो मेरे लाइफ में जिनका एग्जिस्टेंस नहीं है, जिनकी रेलेवेंस नहीं है, ना मैं उन्हें हेट करता, ना मैं लाइक करता उन्हें, ना मैं उन्हें, इनफैक्ट आई डोंट गिव देम एनी अटेंशन फ्रॉम माई साइड. तो मेरे लिए वो एग्जिस्ट नहीं करते. तो पीपल आई लाइक, आई एम ऑलरेडी फ्रेंड्स विद, तुम उनका देखते, चाहे नैना हो, निबी हो, आई टॉक टू दिव्या ऑल्सो नाइसली, प्रियांक से मेरी बात होती है, मोहित हो गया वहां पर. ये कुछ लोग हैं जिनको मैंने अपना प्रिजर्व करके रखा है एज माई एक्वेंटेंस, एज माई फ्रेंड्स. उसके अलावा जिन लोगों से बात नहीं होती, नहीं होती, दे डोंट एग्जिस्ट फॉर मी, एज सिंपल एज दैट. हेट इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड, एंड मैं अपना वो हेट भी किसी को नहीं देना चाहूंगा जो मेरे लिए मायने ही नहीं रखता है इंसान. तो मैं क्यों अपना इमोशन उसको दूं? You are saying that people who are putting drama in your life, you stay away from them, so you don't think नहीं, about. ऐसा नहीं है. मेरा मेरा अपना इंसान कोई, अभी मान ले नैना मुझसे लड़ती है कल को, शी पुट्स ड्रामा इन माय लाइफ, आई विल डील विद इट, आई विल गिव इट बैक टू हर, एंड आई विल टेल हर कि लिसन यू आर डूइंग इट दिस रॉन्ग. पर जिनका रेलेवेंस ही नहीं है, वो तुम मेरी दुआ से तुम ड्रामा कर लो, तुम कुछ भी कर लो, आई विल नॉट गिव टू फक्स अबाउट इट. दैट्स मी.
मतलब एंड कई बार ना लोग इसको ना बहुत वो बोल देते हैं, मैं देखता हूँ कई बार इतना नहीं होता, बट सम पीपल से दैट यू नो दिस इज अनजस्ट, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो, सो कोल्ड हार्टेड, यू आर रूड. नो, आई एम सेल्फिश, आई एम प्रोटेक्टिंग माई वाइब्स, आई एम प्रोटेक्टिंग माई सेल्फ. मुझे नहीं चाहिए अपनी लाइफ में कोई एक्स्ट्रा इंसान. बहुत है भाई मेरे लिए, मेरी फैमिली बहुत मैटर करती है, मेरे जो गिने चुने दोस्त हैं वो बहुत मैटर करते हैं, एंड फॉर मी माई डॉग मैटर्स द मोस्ट. वो मेरे पास होता है, मुझे किसी की जरूरत नहीं है, तो मैं क्यों किसी को हेट या यू नो अ डिसलाइक या डिस्कम्फर्ट दू. सिंपल सी बात है, दैट्स अ वेरी प्रीशियस इमोशन. इट्स हेयर, इट्स नॉट गोना गो एनीवेयर. Amazing, Akash. Akash, who do you think that time Naina and I don't know what is your equation with Basir, but Naina and Basir watched the show. Going back to the time, if you could relive the journey, I want to know who do you think is the deserving winner of your season, according to you? I was definitely deserving. I would say me and Ritu should have been at the final, मेरे हिसाब से, क्योंकि हम लोगों ने मेहनत करी थी. चाहे वो इमोशनली लोगों का यू नो, जब आप साइडलाइन हो जाते हो ना तो आप वहां भी इसी लोग होते हैं, ऐसा नहीं आप किसी को फोन करके बात करके दुखड़ा रो सको, तो वो है एक चीज. दूसरी चीज ये कि टास्क जितने भी रहे हो वी ऑलमोस्ट वन, स्पेशली जिन टास्क में मैं पार्टिसिपेट कर, चाहे दिमाग के हो फिजिकल हो, ऑलमोस्ट सब जीत रहे थे. तो मुझे लगता है मैं डेफिनेटली अपने आप को विनर देखता था. मैंने जब स्प्लिट्स क्लास शुरू करा था, मैंने कभी सोचा नहीं था मैं इतना आगे तक जाऊंगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बिकॉज मेरे एम्बिशन और गोल ना बहुत छोटे होते हैं, वन स्टेप एट अ टाइम आई बिलीव. बट जब से जर्नी जाने लगी तो मुझे लगा मैं जीतना चाहिए. उसके अलावा मैं नैना को डेफिनेटली डिजर्विंग मानता हूँ, बिकॉज उसने जितने टास्क किए थे ना वो करे थे मेहनत से, चाहे कोई भी टास्क हो उसने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है. तो डेफिनेटली शी डिजर्व टू बी द विनर, एंड ऑफकोर्स शी वॉज पेयर्ड विद बसीर, तो दैट गोज बाय डिफॉल्ट. आई डोंट थिंक, मुझे लगता है नैना बसीर या फिर मैं या रितु में से आई आई फाइंड दैट मोर डिजर्विंग. Amazing. Akash, what एंड is your... प्रियांक और दिव्या ने ना कंटेंट बहुत अच्छा दिया शो के लिए, तो उनका भी रहना बनता है, बट विनर आई आई डोंट थिंक दे वर द, हाँ मतलब रनर अप या थर्ड पोजीशन वाज ओके. Okay. Akash, one more question I have for you is that what is your equation with Basir since you haven't said anything about Basir? नथिंग, नो एग्जिस्टेंस, आई आई डोंट, मतलब ब्ला, नथिंग Did you नथिंग ever एज ऑफ नाउ, मतलब कुछ नहीं है कोई, शो में आपकी नो लड़ाई देयर इज नो फॉल आउट. नहीं, कोई नहीं. पता है मुझे क्या लगता है ना, जहां मुझे ना वो कोल्ड वाइब्स लगते हैं ना, दैट ये होता है कई बार के सी यू फिगर आउट, कि एक होता है ना कि दिखावे के लिए हम मिल लेंगे, हाय हेलो कर लेंगे, एक पॉइंट तक हम कर पा रहे थे जब वी वर वेरी यंग इन आर करियर्स. एक पॉइंट के बाद आके ना मैंने जैसे बोला आई नीड टू प्रोटेक्ट माई वाइफ, तो मुझे ऐसा नहीं लगता कुछ. आई थिंक मुझे नहीं पता, मुझे याद भी नहीं है कि व्हाट वाज द फॉल आउट ऑन, वी वर एक्वाइंटेंस, वी वर नेवर फ्रेंड्स, कैसे मिल लिए 6 महीने में किसी इवेंट पे या कुछ इन्वाइट इनवाइट कर लिया, उसके बाद इट ऑल स्टॉप्ड एंड वी अनफॉलोड ईच अदर ऑन इंस्टाग्राम म्यूचुअली, एंड नथिंग आफ्टर दैट. मतलब उसके बाद कुछ नहीं, मतलब नॉट मेरे लिए, इट डजेंट मैटर टू मी टू बी वेरी ऑनेस्ट, वट एवर इट इज देयर. इनफैक्ट वियर्ड कोरिलेशन, मेरा बॉम्बे टाइम्स में भी वही आर्टिकल आया था, दैट आई वॉज पुट आउट फ्रॉम अ शो, मेरे को एक शो से हटाया गया था लीड के लिए, एंड देन ही वॉज पुट इन दैट शो विच इज डूइंग राइट नाउ. मुझे नहीं पता था वो कर रहा है, क्योंकि मेरा रीजन उन्होंने हटाने का कुछ और दिया था शो वालों ने, दे थॉट दैट आई एम लिटिल यू नो स्नूटी, एंड के भाई मैं सुनूंगा नहीं किसी की. कुंडली भाग्य का ये हुआ था कि मुझे उस शो से सिर्फ इस वजह से उन्होंने लुक टेस्ट से के बाद बोला कि यू आर नॉट शॉर्टलिस्टेड, बिकॉज आई टोल्ड देम दैट आई एम गोना यूज माय ओन मेकअप, दे थॉट दैट आई एम गोना बी यू नो डिफिकल्ट पर्सन. तो बाद में ये आ गया था, उसके बाद आई थिंक ही इज डूइंग द शो एंड व्हिच इज ग्रेट. आई ऑलवेज फील हैप्पी व्हेन समबडी इज वर्किंग वेल, बट आई डोंट हैव एनी हार्ड और गुड और एनी काइंड ऑफ फीलिंग अबाउट हिम, टू बी ऑनेस्ट, नॉन एग्जिस्टेंट. Any comments on people who talk about your title, Mr. India? There are people who talk about it. Okay, that's weird, because I think education plays a very important role in that case, I would say, because we are living in the zamana of internet, जहाँ हर चीज़ Google पे होती है. तो मुझे लगता है कि क्या कर, मतलब what is the comment? I don't know. That you did I mean, not. I have never come across. That you did. I did not win Mr. India. Yeah, you did not win. You did not do. There was some small other platform or something or the other Okay. that you did. So, okay. तो मुझे जैसे मैंने बोला लैक ऑफ एजुकेशन, बिकॉज वी आर लिविंग इन द टाइम ऑफ इंटरनेट. ठीक है, आप सिंपली कुछ भी टाइप करेंगे आपको मिल जाएगा एवरी डे. एंड नाउ दिस विल साउंड लाइक एज इफ आई एम बोस्टिंग, बिकॉज मुझे नहीं पसंद अपने बारे में बात करना, बट सिंस यू हैव आस्क्ड आई हैव टू से दैट एवरी डे आई एम प्रिंटेड मे बी इन बॉम्बे टाइम्स, हिंदुस्तान टाइम्स, टाइम्स नाउ, बिगेस्ट ऑफ द प्लेसेस, एंड दे ऑल राइट फॉर्मर मिस्टर इंडिया. तो आर यू टेलिंग, क्वेश्चन इज टू दीज पीपल, आर यू टेलिंग मी दैट ये इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है
ये बिना किसी जर्नलिज्म वेरिफिकेशन के चीजें लिखती हैं? आई डोंट थिंक सो. इट्स अ मैटर ऑफ लीगल थिंग. एनीबडी कैन क्वेश्चन देम. सो टू एनीबडी हु इज क्वेश्चनिंग दिस थिंग, आई थिंक इट्स वेरी स्टूपिड एंड आई थिंक इट्स वेरी एज आई सेड लैक ऑफ एजुकेशन एंड लैक ऑफ सेल्फ अवेयरनेस एंड इनसिक्योरिटी. बिकॉज आप किसी के काम और उसकी अचीवमेंट्स को क्वेश्चन करते हो, प्रॉब्ली आर क्वेश्चनिंग योर ओन इंटेग्रिटी. दैट्स द फर्स्ट थिंग. एंड सेकेंडली, अगर किसी को लगता है मैं नहीं जीता, नहीं जीता भाई, क्यों? फिर क्यों? वाई आर यू इवन चेकिंग आउट ऑल दोस? वाई यू सो ऑब्सेस्ड? गेट ऑफ. इफ आई एम नॉट समबडी, आई एम अ नॉर्मल पर्सन ना, बहुत छोटा इंसान हूं मैं. गो, प्लीज लीव, द डोर्स आर ओपन. सो आई डोंट हैव टू से एनीथिंग टू देम. बट आई थिंक इन टूडेज टाइम, व्हेन इंटरनेट इतना ज्यादा प्रिवेलिंग है, मिस्टर इंडिया के पेज पे बकायदा मेरी वीडियो है इन द कोलैबोरेशन विद देम लाइक 3-4 years बैक. सो आई थिंक दीज पीपल नीड सम हेल्प. दैट्स ऑल आई कैन से. There's this one more question. You are recently on the streets of Bombay were thrown bottle at, right? There were comments, and I really saw like a couple of comments which said this is a publicity stunt. What do you have to say about that? सो यार भव्या, देखो मैं उन लोगों की गलती नहीं बोलता, बिकॉज जिस जगह हम रह रहे हैं ना, लोग करते हैं चीजें, ठीक है, पब्लिसिटी के लिए, बिकॉज सब करते हैं. मेरा सिर्फ मानना ये है कि अगर मुझे पब्लिसिटी स्टंट करना है, आई हैव अ पीआर टीम, आई एम पेइंग बॉम्ब टू देम, तो मैं कोई पॉजिटिव पब्लिसिटी स्टंट करूंगा. दैट्स द फर्स्ट थिंग. सेकेंडली, मैंने उस चीज को ना मैंने अपने सोशल मीडिया पर डाला उसके बाद, ना मैंने उसका कुछ बोला. इनफैक्ट 4 days लेटर जब गणपति पे मीडिया घर आई, उन्होंने पूछा, मैंने उसका सिंपल एक आंसर दिया दैट आई फॉरगिव सच पीपल. इट्स बच्चे थे. अगर मुझे उसको पब्लिसिटी स्टंट जो लोगों का कहना है तो मैं उसको यूटिलाइज करूंगा ना, मैं उसका हो हल्ला मचाऊंगा खूब ज्यादा. बिकॉज भैया मैंने पैसा लगाया ना, कोई फ्री में तो नहीं करेगा पब्लिसिटी स्टंट. और कोई बेवकूफ इंसान होगा जो ये करने को एग्री करेगा, क्योंकि बेचारे लोगों को बहुत हेट भी मिल रही है. तो जो लोग ना, मुझे हमेशा, मैं हमेशा मानता हूँ, ये मुझे ऐसा लगता है, जो लोग दूसरों के बारे में कुछ बोलते हैं ना, वो खुद ये चीजें करते हैं, तो उनको पता है कि ऐसी चीजें हो सकती हैं. एक एग्जांपल देता हूँ, जो इंसान ना, जैसे कई बार फॉर एग्जांपल, इफ आई एम वेयरिंग सम ब्रांडेड टी शर्ट, तो बहुत सारे लोग बोलते हैं, कोई कोई कई लोग बोलते हैं अरे भाई फेक होगा, क्योंकि वो खुद पहन रहे हैं ना, तो उन्हें पता है फेक चीजें मिल सकती हैं. तो जो इंसान ऐसी चीजें कर रहा है पब्लिसिटी के लिए, उसको पता है कि भैया मैं चार चीजें करूंगा और करूंगी तो पब्लिसिटी मिलेगी, तो होगा. दैट्स द फन थिंग. सेकंड थिंग, आई एम इन दिस इंडस्ट्री सिंस क्वाइट अ लॉन्ग टाइम, और मैं इससे पहले भी एवरी डे, एज आई सेड, देयर समथिंग और द अदर आई एम गेटिंग प्रिंटेड अबाउट. मैं हर अच्छे इवेंट्स में जा रहा हूँ, तो मैं कुछ अच्छी चीज की पब्लिसिटी कराऊंगा. दिस इज सो डम कि मैं अपनी, मतलब अपने ऊपर बॉटल फेंकवाऊं. That is what you are telling me. And उसके बावजूद अगर मुझे ऐसा होता तो मैं रिएक्ट करता कुछ, है मैं कुछ ऐसा दिखाता ना. और ये होता कि अगर मान लो पब्लिसिटी जो स्टंट जिसको बोलते हैं आप पैसे देके कराते हो ना, तो आई वुड हैव प्लान्ड इट इन माय वे. सो दिस इज आई थिंक कि उन लोगों की भी गलती है, बहुत सारे लोग कर रहे हैं. मेरे जस्ट एक दिन बाद इट हैपेंड विद श्रुति हसन ऑल्सो. अगर आप देखोगे एयरपोर्ट पे, सेम इंसिडेंट हुआ उनके साथ, किसने फेंका नहीं, बट एक फैन ने उनको फॉलो करा एंड अगेन इट वॉज ऑल ओवर द प्लेस. तो लोग ये रियलाइज नहीं करते कि ये बहुत कॉमन चीज है, बट होता क्या है, कई बार पैप्स होता है वो रिकॉर्ड हो जाती है चीज, और वो अकाउंट हो जाती है. वरना ऐसा नहीं है पहली बार हुआ है, पहले ही बहुत बार हो चुका है, नथिंग न्यू. सो जिसको जो सोचना है भैया, अपना सोचो अपने वो क्या है. Exactly, you did not even post it on Instagram. If you wanted to make it a आई start, डोंट वॉन्ट टू you know, more. इवन इवन आई वॉन्टेड टू गो डाउन, कि मुझे ना इन चीजों में पढ़ना नहीं था, क्योंकि क्या हो रहा था ना, वो इतनी वायरल हुई वीडियो. एक तो जो ऐसे आपने कमेंट्स बोले चलो हटा दो, फिर बहुत सारे लोग के रिलीजियस कमेंट्स आ रहे थे, विच आई डोंट एंडोर्स. मेरे लिए, मैं बहुत ना लिबरल इंसान हूँ उस चीज में, मतलब मेरे लिए ऑल रिलीजन आर सेम, और किसी इंसान की गलती को उसके पूरे रिलीजन से आप रिलेट मत करो. तो मैं चाहता था यार ये ठंडी हो जाए बेचारे. और ऑनेस्टली मेरे बाद वो उन बच्चों ने सॉरी बोला मेरी टीम से, तो यार हो गया ना, गलती माफ करो ना. आई डोंट वन ऑफ दोस्त कि एक मौका तो हर कोई डिजर्व करता है, ठीक है कोई बड़ी बात नहीं है. तो मैंने कुछ पोस्ट नहीं करा, ऑनेस्टली आई डिड नॉट. Yeah. तो आंसर टू ऑल दोस पीपल इज हियर. Akash, I want to know your equation with Divya Agarwal. And also, I want to ask one more question. Naina has done Big Boss from your season. Who do you think should be the next one to do Big Boss from your season? So these are two questions associated with Divya. सो दिव्या, दिव्या के साथ मेरी क्वेश्चन अच्छी है. अच्छी एज इन सेंस कि मतलब ऐसा नहीं है कि हम लोग मिल रहे हैं हर महीने, हम माह में ही 5 महीने में एक बार मिलेंगे, अडल्ट फ्रेंडशिप हम लोगों की. अभी बात करते हैं कुछ, जैसे अभी बॉटल वाला इंसिडेंट हुआ था, इस टाइम पे यही लोग थे, दिव्या, प्रियांक, सबके, मोहित, सबने मैसेज करा, यू नो दैट्स व्हाट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. दिव्या के साथ मेरी क्वेश्चन अच्छी है. बीच में दिव्या, 2-3 साल पहले दिव्या और मेरी बातें थोड़ी सी कम हो गई थी, बट फ्रॉम लास्ट ईयर वी आर एब्सोल्युटली फाइन. इवन विद हर फियांसे अपूर्व, इज एन अमेजिंग पर्सन,
आई एम वेरी हैप्पी फॉर बोथ ऑफ देम, मतलब दे डू दे डिजर्व ईच अदर, बहुत अमेजिंग है दोनों. तो दिव्या के साथ मेरी इक्वेशन बहुत अच्छी है, जितनी बात होनी चाहिए उतनी होती है. त्योहारों पे फेस्टिवल्स पे हम लोग मिलते हैं, सो डेफिनेटली दैट्स अमेजिंग. नैना ने बिग बॉस किया था, शी डिड अ ग्रेट जॉब. दिव्या ने करा, शी डिड फैंटास्टिक जॉब. आई थिंक दिव्या ने बहुत अच्छा किया था मेरे हिसाब से, मेरे सीजन से. और प्रियांक ऑलरेडी कर चुका है बिग बॉस. आई थिंक आई कैन डू ग्रेट इन बिग बॉस, आई फील, अगर मुझे करना हुआ तो. ऐसा नहीं है दैट मुझे सिर्फ डर ही लगता है बिग बॉस करने की बात से, कि मुझे मेरे ना पर्सनालिटीज एक्सट्रीम है, काम इंसान है, और आई एम वेरी अग्रेसिव. देयर इज नो ग्रे शेड, मैं ना वो प्ले नहीं कर सकता, मैं फेक नहीं कर सकता, दो चीज मेरे से नहीं होती. तो वही कई बार जैसे हम लोगों की पीआर टीम का डिस्कशन होता है कि यू नो काश यू वांट टू डू इट, देयर दिस यू नो देयर दिस ऑफर्स आर कमिंग, ये और इक्विवेलेंट ऑफ बिग बॉस के जैसे शो के भी ऑफर आए हैं एक दो के. तो राइट नाउ आई सेड कि अभी फिलहाल नहीं, बिकॉज मुझे लगता है एक कि हमारी वो करियर में उस पॉइंट पे नहीं है, क्या तो करियर खत्म हो रहा है, शुरू हो रहा है, वी आर इन द मिडल. तो बिग बॉस ने एक ऐसा शो है, या तो आपको बना सकता है या बिगाड़ सकता है. तो राइट नाउ आई डोंट नो, बट आई थिंक अपार्ट फ्रॉम दीज थ्री, समबडी हु शुड बी देयर शुड बी मी. आई थिंक आई कैन डू अ ग्रेट जॉब, बिकॉज बिग बॉस डिजर्व्स अ कंटेस्टेंट लाइक मी. एंड नेक्स्ट यू शुड गो देयर, नेक्स्ट यू शुड गो, यू शुड गो इन द सेम सीजन. निबी, आई थिंक निबी आल्सो. What do you think about Nibi? Nibi is very good, but मुझे बस Nibi का लगता है she is very nice as a person. मतलब वो बहुत soft है. तो ना वो अगर वो self अभी ना Big Boss भी वो नहीं रहा, जैसे हम लोगों ने बात करी थी स्पिट्स की also. Big Boss में ना लोग मतलब खाने को आते हैं. इवन मुझे अपने लिए भी कई बार डर लगता है कि मैं भी चाहे कितने भी हम सैवेज बन ले अपने दिमाग में, जब जाते हैं ना तो बहुत डिफरेंस होता है. Akash, I really feel like you and Nibi can actually like be an amazing pair, like a couple thing. I'm shipping you both because I've done an interview with you. एक तो ऐसा लग रहा है बस बंदा चेंज हो गया है, क्योंकि बातें तो सेम ही है, बातें आप अरे नहीं कॉमन. Like you guys, you talk. In fact, you will talk to Anmol. She's also say that's how we are friends. Anmol, but I look at you like a couple. You know, ek hota na, you want to ship this couple. So I basically, right. I want to ship somebody. I'm manifesting. Oh God. बट अभी ना दोस्ती इतनी पुरानी हो गई है ना, मुझे ऐसा लगता है मेरी दोस्ती बहुत प्रीशियस है. मैं कभी भी ना, मैंने बोला ना मेरे रिलेशन टिकते ही नहीं है, मेरा रिकॉर्ड है 8 महीने का, जब भी रिलेशन में रहा 8वें महीने में ब्रेकअप हुआ है. और ऐसा होता है कि देन इफ आई एम डन विद अ पर्सन ना, देन मैं उन लोगों में से न्यू के हु हैज दिस पुल एंड पुश. इफ इट्स डन, द चैप्टर इज क्लोज, द बुक इज क्लोज, मेरी बला से आप मर जाओ मेरे सामने, आई विल नॉट इवन फ्लिंच. आई एम लाइक दैट. Akash, the next question is, do you think reality shows are scripted? They're not scripted, yaari. Scripted to nahi hote, plotted hote hain. I always say in all my interviews, na, there's a little difference in plot and a script. Script is something jo aapko puri cheez mil jayegi, aap padh ke bol doge. Plot hai ki humne bhaiya plot bana diya hai, content tumhara. Ye to hota hi hai. Splitsvilla mein bhi hua hai, chabi bhari jati hai aapko ki are bhai kya kar rahe ho, content nahi aa raha. Wo sab jagah hota hai, theek hai na? I bindaas khulle mein bolta hu main is baat ko. Aur itna to aajkal audience mein bhi dimag hai, unko pata hai ki real life mein तुम्हें भव्या लगता है कि तू किसी को देखेगा और प्यार हो जाएगा 2 दिन में, डजंट हैपन. या फिर यू विल पुट योर इतनी ज्यादा, जैसे बिग बॉस में लड़ाई होती है, मेरी चाय क्यों पी ली, भैया पी ली, आई विल मेक अनदर टी फॉर माय सेल्फ, दैट्स व्हाट आई विल डू ना इन रियल लाइफ. आई एम नॉट दैट अ शैलो पर्सन, और इतने छोटे इंसान नहीं है ना. मेरी दही खाली, मेरे बाद बाथरूम में फ्लश नहीं किया, कर दो फ्लश, हाउ मच डज इट टेक टू प्रेस दैट बटन. सो इट्स इवन एवरीबडी नोज दैट यू नो द एवरीबडी इज डूइंग इट फॉर कंटेंट. अगर मैं कल को बिग बॉस करता हूँ, आई विल ऑल्सो क्रिएट ड्रामा ना. मैं तो ऐसा तो नहीं है, मैं अभी जैसे रियल लाइफ में भी हम बातों का बतंगड़ बना अपने पे आए, तो आप हर वर्ड पकड़ के बतंगड़ बना सकते हो. स्पेशली जो इतना वोक जमाना है ना आजकल, कैंसिल कल्चर में आप हर वर्ड का बतंगड़ बना सकते हो, तो वो रियल लाइफ में नहीं करते ना. वी चूज पीस, वी चूज टू इग्नोर. रियलिटी शो में प्लॉट होता है. प्लॉट तो मतलब अगर आपको दिखना है वो 40 मिनट के शो में, तो आपको कंटेंट देना पड़ेगा, वो आपके हाथ में, आप कैसे दोगे? प्लॉट डायरेक्टर्स ने आपको दे दिया. अगर आप रियलिटी शो में गए, ठीक है, बिग बॉस सब समझ, अगर मैंने आपको बोल दिया, अगर गलती से हाइपोथेटिकल सिचुएशन, Akash नहीं, मेरी चाय क्यों पी ली तुमने, ये चाय क्यों पी ली, चाय आई सी में मैंने पी ली, चाय वहां रखी थी मैंने पी ली, उखाड़ लो जो उखाड़ना है, बिग बॉस से जाके बात करो, मेरे को नहीं पता. क्या करोगी आप, थप्पड़ मारोगे मुझे, थप्पड़ मारोगे, आओ मारो मारो थप्पड़. That's how you do it. Okay, Akash, the next question is, if not Ritu, I think you already answered this question. If not Ritu, who would you have paired up with? So your question, your answer. I think Divya. मेरा पहला choice actually अक्षता थी, जब मैंने साई लड़कियों को देखा था,
बट अक्षता वॉज ऑलरेडी विद मोहित दैट टाइम. तो मेरा जो फर्स्ट ऑप्शन था, जो मैंने सबसे पहले इंटरेक्शन मेरा हुआ था दिव्या के साथ हुआ था. व्हाट डिड यू लाइक अबाउट दिव्या की दिव्या? ना पर्सनालिटी ना बहुत एनचैंटिंग है, मैं ऑनेस्टली बताऊँ ना. और नॉट जस्ट ऑन द शो, आप उसको, आप मिले हो कभी दिव्या से, तो नहीं, आप उसको जब वो एक रूम में एंटर करती है ना, शी गेन्स द अटेंशन बिना कुछ करे. तो कई लोग का और एक पर्सनैलिटी होती है ना, लाइक यू मेक यू गेट दैट अटेंशन. तो दिव्या की भी थी, जहां 10 लड़कियां खड़ी है ना, जस्ट बिकॉज शी विल से हाई टू यू ना. मैं तुम्हें तो बताता हूँ एग्जाम्पल. 10 लड़कियां थी, सबने हेलो हेलो हेलो. दिव्या वॉज द ओनली वन हू हग्ड एंड से हे सो गुड टू सी यू, दैट्स अ डिफरेंस. दिस मैसेज इज सो गोइंग, दैट आई नो दैट माय बेस्ट फ्रेंड इज वेरी क्लोज टू दिव्या, एंड आई एम गोना गोना कॉल अप या दिस. लाइक आकाश वाज लाइक, यू नो, दिव्या इज सो एनचैंटिंग, लाइक आई लव हर शी पर्सन. इज. मतलब मेरे पता एक फ्रेंड ने, ऑफ इंडस्ट्री फ्रेंड ने, हम लोग गोवा थे 2017 में, तो उसने मुझे नोटिस कराया. कहता है आकाश यू विल सी, तुम सब अच्छे लोग करते हो. कहते द मोमेंट दिव्या वेंट ऑन द डांस स्टेज ना, वो मतलब चाहे वो कुछ करे ना करे, लोग घूम के देखेंगे ही उसको. तो वो कई लोग का एक ऑरा होता है. तो वो आई थिंक, Gets a lot एंड of शी हैज डन attention. ग्रेट फॉर हर सेल्फ, शी हैज डन ग्रेट फॉर हर सेल्फ बिकॉज ऑफ दिस क्वालिटी. You know what, Akash? She gets all sort of attention. I have seen it on social media platform. Is it bad? It is good. But she's always there. She's always ऑलवेज देयर, getting attention from. ऑलवेज देयर. Yeah. एंड मुझे लगता है देखो, अगर आपके बारे में बात हो रही है, चाहे वो मैं हूं, चाहे दिव्या हो, चाहे प्रिया, किसी के बारे में, इफ पीपल आर टॉकिंग अबाउट यू, यू आर डूइंग अमेजिंग इन लाइफ, एज गुड एज इट कैन बी. Akash, one more question. Did you feel like Divya and Priya on the show, going back on the show, were faking it for the content, or like for the season, or they were really in love? या दैट वी हैव टोल्ड देम ऑन द फेस आल्सो. या हम लोग पीछे बैठ के रहे, क्या है यार ये लोग क्या कर रहे हैं, ये रो रहे हैं ऐसे ऐसे करके. हमें यूज्ड टू लाफ ऑफ द कैमरा, वी हैव लाफ ऑन द शो आल्सो. तो ऐसा नहीं है कि ऐसी कुछ छुपी नहीं है, कि इट्स लाइक अ बैड बैड थिंग दे सेइंग, बट यू हैव टोल्ड देम क्या कर रहे थे तुम लोग भाई, इतना ड्रामा इतना कौन करता है, कि ओ डोंट गो एंड ऑल दैट. तो वी हैव टोल्ड देम, इट वाज ऑब्वियसली, मैंने बोला ना प्लॉट है शो का, उनको पता है. और सबसे अच्छी बात थी, प्रियांक ने ऑलरेडी शो करा हुआ था रोडी, तो वो उसको थोड़ा सा टच था ना रियलिटी शो का. तो मुझे अभी डाल दो स्प्लिट्स वाला, मैं ऐसा कंटेंट बना के दे दूंगा. उस टाइम तो पता ही नहीं था हम लोगों को कि आपको यहाँ इस बात का इशू बनाना है, इस बात के लिए करना है. उस टाइम यू आर प्लेइंग अवरसेल्फ. सो या दे हैव डन लॉट ऑफ ड्रामा. Drama. Okay. So you've already said only reality show you want to do in future is Big Boss, right? Any No, other? no, no, no. Honestly, no, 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 no. That's, I think that would be the last reality show. The show which I would pitch, कि मैं बोलूंगा कि मेकर्स को मुझे ले लो, इस झलक दिखना चाहता. Because I love to dance. And that is one show जो मैंने बचपन से देखा है. Literally बचपन से. Dance? Yes. I dance decently. And I enjoy dance. जब मैंने मिस्टर इंडिया भी जीता था, तब भी मैंने डांस ही करा था टैलेंट राउंड में. और सो आई वॉन्ट टू डू झलक दिखना चाहता. नो खतरों खतरों खिलाड़ी यार, आई नो. मैं पहले सोचता था मैं कर लूंगा, ठीक है. लास्ट ईयर मैंने पहली बार स्कूबा डाइविंग के लिए गया, और आई हैड अ पैनिक अटैक. सो आई रियलाइज आई कांट डू एनी खतरों के खिलाड़ी. से मुझे कीड़े मकोड़ों से डर नहीं लगता, मुझे क्लॉस्ट्रोफोबिया है. जहां भी अंधेरा, मतलब छोटी जगह होती जाएगी ना, फॉर रियल पैनिक अटैक था. मतलब द गाय हु वाज टीचिंग मी, जो इंस्ट्रक्टर था, ही गॉट स्केर्ड. तो दैट आई रियलाइज कि ना ना ना, लास्ट ईयर आई वॉज पिच्ड फॉर खतरों के खिलाड़ी, बट आई कुड नॉट मेक इट. तो उस मैंने सोचा था कि अगले साल दोबारा पिच हो जाएगा, एक बार नाम आया तो दोबारा भी आएगा. पर इस हाँ साल मैंने कहा नहीं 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 अपनी अपनी अपनी. सो झलक इज वन शो विच आई लव बिकॉज इट्स प्योर ऑन टैलेंट, इट्स अ नाइस गुड शो. आपको मतलब मेहनत कर रहे हो, मजे भी कर रहे हो, आप सीख भी रहे हो. झलक इज डेफिनेटली समथिंग आई वुड वॉन्ट टू डू. आकाश, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन. वन वर्ड थिंग यू हैव अरे टू से अबाउट ऑल दीज पीपल. आई वॉन्ट यू टू ओके. डिस्क्राइब योर योर इक्वेशन विद दीज पीपल इन वन वर्ड. इन वन वर्ड, ओके. या परफेक्ट. वी स्टार्ट विद बसीर. इरेलेवेंट, निबिदिता. स्वीट हार्ट. प्रियांक. प्रियांक इज वन वर्ड में अ फोन कॉल फ्रेंड. फोन कॉल फ्रेंड. नैना. फैमिली. दिव्या अग्रवाल. A friend, Divya, I would say, confidant, I would say. I do take advices from her. Confident. I don't think so. You find certain people indifferent, so I'm not gonna You can give. ask me, it's okay, I'll still give words. I tell you ना, मैं तो बोल रहा हूँ, मुझे डर ही नहीं लगता कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन से. I'm all good. Rituzi is the last person in this, your equation. Non-existent, No. irrelevant again. Akash, so Doesn't like matter. I just feel like after this video, people in the comment section, because I did You an forgot Anmol, huh, by the way. Anmol, I know you will say good things only. I know. She's my closest.
I know. She'll kill me if she doesn't hear her name in this video. Really? Yeah. Yeah. Anmol. Anmol is my spiritual guide. She's really sweet. She is. Yeah. She Now has. go ahead with your other one. Yeah. Akash, this is the last question, but this is after this video goes live, people in the comment section are going to say that Bhavya, you did the interview perfect and fine, but you did not ask him about Ritu because Ritu had so much to say about Akash in her video. Go ahead. You have not watched the video. I don't want to spill or whatever. I don't want to create any drama or stir it. She had a lot of accusations on you, right? And I don't want to say it if people have not seen it. I would like to state it like that. So, Right. like, she has, when she comes on any interview platform, she says a lot about you. Like, do you have anything to say about her, or do you have a message, or do you, what is it? I'll जस्ट सबमिट इन अ 1 minute थिंग बिकॉज इट हैज हैपेंड अ लॉट एंड तुमने मुझे कॉल करके ही बताया था इंटरव्यू करा मैंने ऑनेस्टली आई हैव नॉट सीन द वीडियो एंड ऑनेस्टली नो कमेंट्स हैव कम टू मी और मैसेज कि ऐसा हो गया वैसा हो गया सो द रेलेवेंस सेज इट ऑल बट आई विल टेल यू व्हाट यहाँ ना लोग भूल जाते हैं कि हर इंडिविजुअल की एक पर्सनल लाइफ होती है दे हैव देयर चॉइस टू बी फ्रेंड्स विद यू नो आई हैव बीन क्वेश्चन दैट अरे क्यों तुमने ये कर दिया वो कर दिया पीपल आर डूइंग 100 थिंग यू डू यू नो यू कैन डू ओनली फैंस यू कैन डू वट एवर यू वॉन्ट टू डू एंड देन यू कैन जस्टिफाई इट कि भाई आई आई वॉन्ट टू पे माई बिल्स एंड ऑल दैट एंड दैट इज फेमिनिज्म दैट इज माई बॉडी माई चॉइस ग्रेट आई एम ऑल इन फॉर इट आई सपोर्ट दैट बट देन माई लाइफ माई चॉइस राइट आई डिसाइड टू चूज माई पीपल एंड आई थिंक यू डोंट फिट इन टू माई सेट ऑफ पीपल एज सिंपल एज दैट That's the only relevance I have to it. Now, what I believe is when somebody does that to you or somebody doesn't want you in their life, आपको क्या करना चाहिए? मेरे साथ भी हुआ है, बहुत लोगों ने मुझे अपनी लाइफ में नहीं चाहिए. I accept that and move ahead in life. We don't dwell on the past. पिछले साल को 6 साल हो चुके हैं यार. मतलब मैं सब हम लोग यही बोलते हैं जब मुझे कोई न्यूज़पेपर में डालता है ना स्प्लिट्सविला फेम फेम मैं कहता हूँ बंद कर दो उसके बाद मैंने 500 और कर लिए हैं तो स्टॉप डूइंग दैट सो यू नो आई जस्ट फील दैट यू द रेलेवेंस the for me again I said it's irrelevant and it doesn't bother me to be very honest again as I said वो किसी भी इंसान का प्रिविलेज है वो जो बोलना चाहते हैं बोल सकते हैं एक छोटी सी बात बोलूंगा कि जो इंसान दूसरों के बारे में बोलता है ना वो उसकी खुद का रिफ्लेक्शन होता है इट्स नॉट दैट व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट द अदर पर्सन आपकी खुद की इनसिक्योरिटीज है और मेरे को ना जो तुमने जैसे उस दिन मुझसे फोन पे पूछा था कि आप कैसे सह लेते हो आपको बुरा नहीं लगता क्या आप किसी को बात का आपको बुरा तभी लग सकता है दैट्स व्हाट आई बिलीव व्हेन यू गिव यू नो वेटेज टू देयर वर्ड्स मैं नहीं मानता मेरे लिए व्हाट एवर यू अगर तूने मुझे गाली दी आई डोंट एक्सेप्ट दैट अब्यूज एंड इट विल नॉट अफेक्ट मी देयर इज अ वॉल अराउंड मी सो यू कैन कीप सेइंग थिंग टू मी एंड इट्स गोना गो बैक टू यू तो यू कैन से व्हाट एवर यार इवन आफ्टर दिस यू हैव 100 थिंग्स टू से से आई डोंट रीड एनी कमेंट्स आई डोंट इवन दीज वीडियोज विच केम आई डेंट सी एनी वीडियो ठीक है ना मैं अपने नोटिफिकेशन चेक करता हूँ इंस्टाग्राम पे कमेंट्स और मैंने इंस्टाग्राम पे चीजें डाली हैं भूल जाता हूँ ना मैं मैसेजेस चेक करता बिकॉज राइट नाउ 30 साल का होने वाला हूँ यार मैं इस साल ठीक है अभी लाइफ में करियर इंपॉर्टेंट है पैसा कमाना इंपॉर्टेंट है और मुझे मेरे लिए पीस ऑफ माइंड इंपॉर्टेंट है किसी को मेरे बारे में जो बोलना है वो इंसान बिंदास बोल सकता है और उनको लगता है कि जिस तरीके की लैंग्वेज बहुत लोग यूज करते हैं कि फट गई ये हो गई यू नो द काइंड ऑफ क्रास लैंग्वेज आई डोंट कम फ्रॉम दैट काइंड ऑफ अ हार्ड फैमिली दैट मुझे सिखाया गया कि मैं किसी के लिए भी बोलूं कोई मुझे नहीं पसंद करता अप टू देम दे कैन डू दैट माई कर्मा टेल्स मी दैट यू नो इग्नोर एंड मूव अहेड इन लाइफ एंड बी अ बिगर पर्सन एज सिंपल एज दैट एंड आई हैव नो हेट और एनी थिंग फॉर एनी बडी आई विश कि चाहे रितु हो चाहे और भी स्प्लिट्सविला के लोग हो चाहे कितने जो भी हो दे शुड डू अमेजिंग इन देयर करियर मेक मनी एंड मेक योर पेरेंट्स प्राउड यार मजे करो ना अपनी लाइफ में क्या मतलब So that's my all I can say. Because this video you have done with her because you wanted that question. That's my only answer. Otherwise, कोई पहली बात तो ऐसे आया ही नहीं क्वेश्चन मेरे इंटरव्यू में. Just in case आता है, I just ignore because I there's no relevance to it. As simple as that. Perfect, Akash. Thank you so much for your time. I can't wait And it to. was amazing talking to you. I'm going to see you in Delhi very soon. Oh, love. अब मिलते तो हो नहीं, बोल देते हो. पक्का पक्का इस बार. My new house is house warming. You will be coming for the Diwali party. Yes, please. Yeah, it's in Ghaziabad only, na? Yeah. Yeah, done. Thank you, Akash. Thank Done, you. Chana. It means a All lot. right, and bye-bye. A lot. It means a lot. I love you all. Love. Thank you so much, Lot Akash. of love. And lot of love to your viewers as well. Bye.